بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على حبيبه محمد وآله وصحبه أجمعين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أرأيتم إن أخذ الله سمعكم وأبصاركم وختم على قلوبكم من إله غير الله يأتيكم به انظر كيف نصرف الآيات ثم هم يصدفون قل رأيتكم إن أتاكم عذاب الله بغتة أو جهرة هل يهلك إلا القوم الظالمون وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين فمن آمن وأصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون والذين كذبوا بآياتنا يمسهم العذاب بما كانوا يفسقون اللهم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم سادہ سا بامحاورہ ترجمہ ان آیات مبارکہ کا یہ ہے کہ آپ فرما دیجئے کیا تم دیکھ رہے ہو کہ اگر اللہ تمہاری سماعت اور بصارت ختم کر دے اور تمہارے دلوں پہ مہر کر دے تو اللہ کے علاوہ کون معبود ہے جو پھر یہ نعمتیں تمہیں عطا کر سکتا ہے. اور دیکھیے کہ ہم کس طرح سے دلائل بیان فرماتے ہیں کہ اس کے بعد بھی پھر منہ پھیر کے چل دیتے ہیں. انہیں فرما دیجئے کہ دیکھو اگر اللہ کا عذاب تمہیں اچانک پکڑ لے یا خبردار کر کے پکڑ لے بتا کر آ جائے تو کون ہلاک ہوگا سوائے ان لوگوں کے اس قوم کے جو ظلم کرتی ہے. اور ہم انبیاء اور رسل کو بھیجتے ہیں کہ اچھی بات کے اچھے نتائج کی بشارت دیں اور برائی کے برے انجام سے بروقت مطلع فرمائیں. سو جسے ایمان جو لایا اور اس نے اپنی اصلاح کر لی ایسے لوگوں کو نہ خوف ہوگا نہ انہیں کوئی دکھ ہوگا. جو ہماری آیات کا انکار کرتے ہیں انہیں ہمیشہ عذاب ہوتا ہے اور اس کے عذاب کا سبب ان کی اپنی بدعمالیاں ہوتی ہیں. فرما میرے حبیب نے یہ بات یاد دلائیے کہ انسانی اعضاء و جوارح کو دیکھو. اسی ایک گوشت پوست کا بنا ہوا انسان ہے, اسی سے اس کے ہاتھ پاؤں ہڈیاں چمڑا کھال گوشت پٹھے رگیں. وہی چیز اسی چیز کے انہی سلوں سے جب کان بنتا ہے تو کتنی عجیب و غریب کاراگری ہے اس میں کہ آواز کان سے ٹکراتی ہے, اس کے اندر جو میکنزم ہے اس میں وہ ایک سرسراہٹ پیدا کرتی ہے, وہ حرکت دماغ میں جاتی ہے, پھر دماغ کا کمپیوٹر اس پہ لگ جاتا ہے, پھر اس جو وہ جھنجھناہٹ سی اس میں آئی تھی اس ویو کو وہ الفاظ میں ڈھالتا ہے اور آپ کو بنے بنائے الفاظ سنائی دینے لگتے ہیں. اور یہ سارا کام اتنی جلدی سے ہو جاتا ہے کہ آواز آپ کے کان سے ٹکراتی ہے تو آپ کی سمجھ میں الفاظ آنے لگ جاتے ہیں, حالانکہ لفظ آپ کے کان میں نہیں پڑتے. یہ بڑی عجیب بات ہے. جا
जो लफ्ज़ कोई बोलता है या जो धमाका होता है या जो आवाज़ पैदा होती है तो कान के अंदर एक पर्दा है, बारीक सा पर्दा है, वो लरजता है, उसमें इरताश पैदा होता है। उसका इरताश आगे बारीक रगे हैं उनमें फिर एक इरताश पैदा करता है, वो इरताश दिमाग में जाता है, दिमाग उसका तर्जमा करता है, उसे अल्फाज में ढालता है। और ये सारा काम इतनी जल्दी हो जाता है कि उधर किसी के मुंह से लफ्ज़ निकला, इधर हमने समझ लिया ये कह रहा है, हालांकि इसके दरमियान इतना लंबा प्रोसेस है, लेकिन वो इतनी जल्दी होता है कि बंदा समझता है मैं आवाज़ ही सुन रहा हूँ। फरमाया इतना बारीक निज़ाम जिस रब्बुल आलमीन ने दिया है, अगर वो इसको बंद कर दे, अगर उस पर्दे को डल कर दे, उसमें इरताश ना आए, वो पर्दा फट जाए, उससे आगे की रगें जो हैं वो बहस हो जाए, उनमें इरताश ना आए, तो कोई ताकत है जो तुम्हें कुव्वत सुनवाई दे सकेगी? और अगर वो तुम्हारी बसारत ले ले, बसारत क्या है? आँख इसी गोश्त पोस्त का एक हिस्सा है, उसमें बारीक रगे नसें, यही खून जो सारे जिस्म में दौड़ता है, आँख के ढीले में भी वही खून दौड़ता है, उसमें भी नसें हैं, रगे हैं, वो तस्वीर लेती है, जो चीज़ उसके सामने आती है उसकी तस्वीर लेती है, वो तस्वीर दिमाग में जाती है, दिमाग उसको आपको समझा देता है, आप देखते हैं ये मकान है, ये घर है, ये दरख्त है, ये इंसान है, ये फलां बंदा है, लेकिन आपके निगाह डालने और पहचानने में कि ये फलां है, इसके दरमियान बड़ा लंबा काम है। आँख के आईने ने तस्वीर लेकर भेजी, उसका असर दिल तक पहुँचा, ये कैसी अजीब बात है। आप देखते हैं सामने फूलों की बहार है, खूबसूरत बाग है, आप देखते हैं आपका कोई महबूब आ रहा है, बेटा है, भाई है, दोस्त है, तो दिल भी खिल उठता है, देखा तो आँख ने, यानी उसकी कैफियत दिल तक जाती है, और फौरन कोई वक्त सर्फ किए बगैर इधर आँख खोली आपने, इधर किसी पर निगाह पड़ी, उधर दिमाग ने बता दिया ये कौन है, ये कहाँ का रहने वाला है, ये आपका क्या लगता है। अच्छा, बड़ी अजीब बात है, ये ऐसा अजीब निज़ाम है कि एक शख्स को हम बरसों बाद मिलते हैं, 10 साल बाद, 15 साल बाद मिलते हैं, हमें याद भी नहीं होता कि वो कोई शख्स था या नहीं, कभी उसके साथ मुलाजमत की या कारोबार किया या मुलाकात रही या ताल्लुकात रहे, फिर बिछड़ गए, वो कहीं और चला गया, हम और चले गए, 10, 12, 15, 20 बरस गुजर गए, अचानक वो सामने आ जाता। दिमाग का कंप्यूटर 20 बरस पुरानी फाइलें खोलकर वो सारी फाइल हमारे सामने करो, याद आ जाता है ये शख्स फलां था, इसके साथ मैंने ये किया था, इसके साथ मेरी फलां दोस्ती थी, हम फलां जगह इकट्ठे, वो पूरी फाइल आपके सामने खोल के रख देते हैं, आप हरफ हरफ पढ़ लेते हैं, एक लम्हे में सारा काम हो जाता। आप कहते हैं मैंने देखते ही पहचान लिया, अरे भाई देखते ही कब पहचाना, जब तक वो बात दिमाग में दिल में हर तरफ गई नहीं आपने कैसे पहचाना, वो फाइल नहीं खुली जो दिमाग के कंप्यूटर में महफूज थी तो कैसे पहचान। लेकिन ये सारा काम इतना आनन फानन होता है कि बंदे को ये समझ ही नहीं आती कि इसमें कोई और आर्गन भी मुलव्वस था, वो समझता है सिर्फ आँख ने देखा मैंने पहचान लिया। अरे नहीं भाई, इसके पीछे बड़ा लंबा प्रोसेस है, ये तो उस कादर मुतलक की कुदरत कामला है कि इधर आपकी निगाह पड़ी उधर वो सारा काम हो गया। इतना नाजुक है कि अगर वो इसे बंद कर दे तो जिसने इतनी कारागरी से बनाया है वो इसके सेल डेड कर दे तो आपको तो कुछ भी नजर नहीं आएगा। वह खत्म अला कुलूबिकुम, और सबसे बड़ी बात यह है
कि तुम्हारे सीने में एक दिल है। हकीकतन बादशाह दिल होता है, दिमाग एक कंट्रोलिंग अथॉरिटी है, एक ऐसा वजीर है उसका जो तमाम आज़ाव जवारे पे इख्तियार रखता है। दिल ख्वाहिश करता है, आरजू दिल में पैदा होती है कि ये फ्रूट मुझे खाना चाहिए। दिमाग वजूद को हुक्म देता है, वजूद खड़ा हो जाता है, हाथ को हुक्म देता है, ऊपर उठता है, लपक कर वो फल तोड़ता है, बंदा खाता है। लेकिन ये आरजू तो उसके दिल में पैदा हुई थी, उस पर आगे अमल करने का हुक्म आज़ाव जवारे को दिमाग ने दिया। अगर कोई जुर्म करता है, गुनाह करता है, पहले ख्वाहिश उसके दिल में पैदा होती है, मुझे इससे पैसे लेने चाहिए, मुझे इससे ये चीज़ छीन लेनी चाहिए। दिमाग को बाद अवकात दिमाग दिल के साथ इत्तेफाक नहीं करता, दिमाग कहता है कि यार ये काम गलत है। ये बड़ी अजीब बात है, लेकिन वो सोच सकता है कि गलत है, इनकार नहीं कर सकता दिल के हुक्म। आप कभी तजर्बा करके देख लीजिए, एक बंदा जुआ खेलता है, चोरी करता है, मार पड़ती है उसे, तो जब कभी उसे ख्याल आता है तो उससे आप पूछें तो कहते हैं यार ये काम अच्छे नहीं है, इसमें बड़ा नुकसान है। भाई जब अच्छे नहीं है तो करते क्यों? बस यार वैसे ही दिल चाहता है तो कर लेते। यानी दिमाग उसमें भी उसका भी कह रहा है कि ये जो कर रहे हो ये ठीक नहीं है, लेकिन दिमाग मजबूर है कि दिल ने जो हुक्म दिया उस पर अमल दरामद कराए, उसके हाथ पांव आज़ाव जवारे उसकी तामील करते। इसका मतलब है कि बादशाहत दिल के पास है। दिल चाहता है तो बंदा अल्लाह को सजदा करता है, दिल चाहता है तो बंदा अल्लाह को दिल में बसा लेता है, हर लम्हा हर धड़कन में अल्लाह का नाम शामिल हो जाता है। दिल चाहता है तो दिल में मदीना बस जाता है। शायर ने कहा था ना, या कल मदीने जा पहुंचे या दिल में मदीना आ जाए। दिल जब चाहता है तो उसमें मदीना बस जाता है, उसमें नबी करीम सल्लम की याद, आपकी इनायात, आपके इरशादात एक एक लम्हा उसमें बस जाता है, आबाद हो जाता है। लेकिन दिल है तो होता है, और अगर अल्लाह करीम नाराज़ हो जाए और दिल पर मुहर कर दे तो कुछ लोगों के बारे सूरह बकरा की इब्तदाई आयात में अल्लाह करीम ने इत्तला दी अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम को कि इन लोगों को कोई फ़ायदा नहीं होगा, ये मानने वाले नहीं हैं। इन الَّذِينَ كَفَرُوا سَوَاءٌ عَلَيْهِمْ أَأَنذَرْتَهُمْ أَمْ لَمْ تُنذِرْهُمْ لَا يُؤْمِنُونَ। ये जो लोग आपकी इतनी मेहनत शाका के बावजूद कुफर कर रहे हैं, इनके लिए बराबर है कि आप इन्हें तबलीग करें या न करें, ये ईमान नहीं लाएंगे। या अल्लाह क्यों नहीं लाएंगे? फरमाया ख़त्म अल्लाह वाला कुलूबहिम वाला समहिम वाला अबसारहिम, अल्लाह ने इनके दिलों पर मोहर कर दी है, कानों पर मोहर कर दी है और आँखों पर पर्दे गिरा दिए हैं, और इन्हें बहुत शदीद अज़ाब। अच्छा अजीब बात है यार, वो गाना बजाना सुन लेते थे, वो दुनिया की सारी तस्वीरें देख लेते थे, वो हुज़ूर सल्लम को बहसियत एक हाशमी भाई के देख लेते थे, मोहम्मद बिन अब्दुल्ला के देख लेते थे, लेकिन उन्हें मोहम्मद रसूलुल्लाह नज़र नहीं आता था। कैसी कितनी लतीफ़ बात है, कैसा अजीब तब्दीली कर दी निगाह में अल्लाह ने कि अंधे भी नहीं हुए और अंधे हो भी गए। यानी उन्हें मोहम्मद बिन अब्दुल्ला बिन अब्दुल मुत्तलिब नज़र आता था, मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नज़र नहीं आता था। इसलिए अल्लाह ने फरमाया यनज़ुरून इलैक व हुम ला युबसिरून, आपकी तरफ दीदे फाड़ फाड़ कर देखते हैं लेकिन आपको नहीं देख सकते।
भी हुजूर का वजूद आली तो उन्हें नज़र आता था, लेकिन उन्हें आपकी रिसालत का कमालात रिसालत नज़र नहीं आते थे। ये अजीब बंदापन है, एक अजीब अजाब है। या अल्लाह इतनी सख्त सजा इन्हें आपने क्यों दी? फरमाया मैंने इनके दिलों पर मोहर कर दी। तो फिर इन बेचारों का क्या कसूर? जब आपने मोहर कर दी तो फिर ये नहीं मानते, तो फिर इनका गुनाह तो नहीं? फरमाया मोहर मैंने ज़बरदस्ती नहीं की। ये सवाल पेश किया गया बारगाह रिसालत पनाही में कि या रसूलल्लाह, जब अल्लाह ने इनके दिलों पर मोहर कर दी तो फिर इनका क्या कसूर है? फरमाया अल्लाह ने ज़बरदस्ती मोहर नहीं कर दी। जब बंदा जुल्म करता है, गुनाह करता है, तो दिल पर तारीकी पैदा होती है, एक स्याह नुक्ता पैदा हो जाता है। तौबा से धो डाले तो धुल जाता है, तौबा नहीं करता फिर जुल्म करता है, फिर गुनाह करता है, तो और नुक्ता वो बढ़ते रहते हैं नुक्ते। जब सारा दिल स्याह हो जाता है तो अल्लाह नाराज़ होकर उस पर मोहर कर देता है कि रहो अब तुम इसी हाल में, अब तुम्हें तौबा भी नसीब नहीं होगी। मूसा अलैहिस्सलाम बरसों मेहनत करने के बाद, बेशुमार मौजज़ात दिखाने के बाद, हक साबित करने के बाद, जब फिरौनी बिल्कुल ही अड़ गए कि नहीं मानना, तो उन्होंने यही बद्दुआ दी थी, अल्लामा वशदुद अला कुलूबिहिम, या अल्लाह अब इनके दिल पत्थर कर दे, अब इन्हें तौबा नसीब ना हो, अब इन्हें तबाह कर दे या अल्लाह, अब इनके वशदुद अला कुलूबिहिम, इनके दिलों को पत्थर बना दे, सख्त कर दे। तो फरमाया गुनाह करते हुए ये याद रखो कि जिसकी नाफरमानी कर रहे हो, अगर वो तुम्हारी बसारत छीन दे, समात छीन दे, या दिलों पर मोहर कर दो, तो मौत से तुम छूट नहीं जाओगे। मौत तो ज़िंदगी की इब्तदा है, जिस ज़िंदगी को ख़त्म ही नहीं है, और फिर हमेशा हमेशा जहन्नम में ज़िंदगी बसर करना बहुत तकलीफ़ देह होगा। और अगर अल्लाह ये चीज़ें ले ले तो अल्लाह के अलावा कोई है जो फिर ये नेमतें तुम्हें दे सके? कोई? कितनी लंबी इंसानी तारीख है, अल्लाह जिसकी मौत भेज देता है कोई उसे एक लम्हा ज़िंदगी नहीं दे सकता। अल्लाह जिससे ये नेमतें ले ले, फरमाया कोई दूसरा इस काबिल नहीं है कि उसकी इबादत की जाए और फिर वो ये नेमतें दे दे। तो ये जो नेमतें तुम्हारे वजूद में हैं, ये कोई दूसरा नहीं दे सकता, तो आखरत कौन देगा? मोहब्बतें कौन देगा? इताअत और इत्तेबा कौन देगा? ताल्लुक़ बिल्लाह और ताल्लुक़ बिर रिसालत कौन अता करेगा तुम्हें? ये वही है जो अता करता है। उन्ज़ुर कैफ़ नुसर्रिफ़ुल आयात समा हुम यस्दिफ़ून, फरमाया मुखातिब ज़रा देख कि मैं बेनियाज कादर मुतलक होकर कितने खूबसूरत दलीलें देता हूँ। हुक्मन मनवा सकता था, ज़बरदस्ती मनवा सकता था, लेकिन मैंने कहा मैंने तुम्हें शऊर दिया है, इस्तेदाद दी है समझने के लिए, इसलिए मैं तुम्हें दलायल से समझाता हूँ। और ये थोड़ी सी दुनियावी ज़िंदगी है, इंसान के पास कितना इख्तियार है? क्या अपनी मर्ज़ी से पैदा हो सकता है? क्या अपनी मर्ज़ी से अपना कदकाठ बना सकता है? क्या अपनी मर्ज़ी से अपनी अक्लो खिरत तराश सकता है? क्या अपनी मर्ज़ी से इल्म इल्म के ख़जाने बना सकते हैं? नहीं, सब कुछ उसकी मर्ज़ी से। इंसान के पास सिर्फ़ एक इख्तियार है, वहदेना हुस्सबीला इम्मा शाकिरम व इम्मा कफूरा, हमने ये इख्तियार इंसान पर छोड़ दिया कि इसे हमने दाना और बीना बनाया है, फिर इसके सामने दुनियावी लज़ात भी हैं, इसके सामने मेरा रुख अनवर भी है, मेरा नबी मेरा रसूल सल्लम भी है, मेरी किताब भी है। अब इसको हमने ये इख्तियार दिया कि ये फैसला करे कि इसने उधर जाना है या इधर आना है। रुख रोशन के आगे शमा रख कर वो ये कहते हैं, रुख रोशन के आगे शमा रख कर वो ये कहते हैं, उधर जाता है देखें या इधर परवाना आता। ये दुनिया वो शमा है जो अल्लाह करीम ने जमाल इलाही के मुकाबले में रख दी, इंसान को दरमियान में छोड़ दिया, फरमाया देखता हूँ तू वहाँ जाकर जलकर भस्म होता है या मेरे रुख अनवर पे निसार होता है, किधर जाता है। तो इतना सा इख्तियार है बंदे के पास।
फरमाया देखो मैं कितने प्यार से तुम्हें समझा रहा हूँ और कितनी खूबसूरत मिसालें देकर कुदरत के आसार जो तुम्हारे वजूद में हैं उनको सामने लाकर तुम्हें समझा रहा हूँ। और अजीब बात है, ये लोग फिर भी मुंह फेर के चल देते हैं, छोड़ो जी ये पुरानी बातें हैं जी, ये रस्मी बातें हैं जी, ये कदामत पसंदाना रिवाजात हैं जी, ये हमें वो पुराने ज़माने में ले जाना चाहते हैं। भाई इस्लाम ने नहीं कहा किसी से कि कीमती कपड़े न पहनो, पुराने ज़माने में चले जाओ। इस्लाम ने ये नहीं कहा कि अपने अच्छे मकान न बनाओ, झोंपड़ियों में चले जाओ। इस्लाम ने ये नहीं कहा कि कीमती गाड़ियाँ छोड़ दो और घोड़े पे और खच्चर पे सवारी करो, नहीं। इस्लाम कहता है हर नेमत दुनिया की तुम्हारे लिए है, وَخَلَقَ لَكُمْ مَا فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا, लेकिन उसे लेने के उसूल हैं इंसाफ से, मेहनत से अपना हक बनाकर हासिल करो और खाओ पियो, लेकिन दूसरे का हक मत छीनो। ये कौन सी कदामत पसंदी है मुझे बताइए? ये कदामत पसंदी है कि अपना हक हासिल करो और दूसरे को भी ये मौका दो कि वो अपना हक हासिल करे, तुम उसका हक मत छीनो। अब इसे अगर कोई कहता है जी ये हमें पुराने ज़माने में ले जाना चाहते हैं, तो वो बदबख्त है, उसकी बात समझ में नहीं आ रही। जिन लोगों ने ये बातें समझी उन्हें तो ये इस कदर अजीज लगी कि उन्होंने जाने निछावर कर दी, लेकिन इन बातों को नहीं छोड़ा। अब जिसको समझ ही ना आए, समझ क्यों नहीं आती? जब अल्लाह और अल्लाह के रसूल के साथ बात बिगड़ जाए तो समझ आना खत्म हो जाती। अब देखो ना, अल्लाह ने कैसे अंदा किया कि वो हुजूर के वजूद बावजूद को तो देख रहे हैं लेकिन अपना एक कुरैशी भाई ही समझते हैं, मोहम्मद रसूलल्लाह नहीं समझते। अगर आपके इरशादात अली न सुनते तो इनकार क्यों करते, जवाब क्यों देते, एतराज़ क्यों कर, सब कुछ करते। इसका मतलब है सुनते भी हैं, देखते भी हैं, लेकिन अल्लाह करीम फरमाते हैं नहीं, ये सुनते भी नहीं, देखते भी नहीं, हकीकत से बेखबर है। नबी करीम यही दुआ फरमाया करते थे। एक दफ़ा हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हुजरे मुबारक में तशरीफ़ लेके और फरमाया कुछ खाने की चीज़ है। अर्ज़ की गई या रसूलल्लाह, कलेजी का एक टुकड़ा किसी ने हदियातन भेजा था तो वो घर में रखा है। आपने फरमाया पका लो, लेकिन जब उठाया तो वो पत्थर था। कमाल है, हुजरे मुबारक में काशाने नबवी पे ये क्या हो गया? हसकी या सुल, ये तो पत्थर हो गया। आपने फरमाया कुछ साइल तो नहीं आया था? या सुल, एक आया तो था, तो हमने कहा घर में सिर्फ अल्लाह का नाम है। फरमाया जबकि ये कलेजी का टुकड़ा मौजूद था तो ये दे देना था, जब आपने नहीं दिया तो फिर ये खाने के लायक नहीं रहा और मेरे खाने के लायक नहीं, पत्थर हो। तो आप दुआ फरमाया करते थे। अब आम आदमी को तो पत्थर नजर ना आता, कलेजी ही नजर आती। हुजूर दुआ फरमाया करते थे, अल्लाहुम्मा रब्बना अरना हकीकतुल अशिया, या अल्लाह चीज़ों की जो असल है हमें वो दिखाओ। कमा काल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम देखते हैं ये नोट है, ये सोना है, लेकिन अगर वो हराम का है तो शायद वो बड़े बड़े अईदे हों। हमें नोट नजर आते हैं, हमें सोना चांदी जवाहरात नज़र आते हैं, लेकिन अगर वो हराम का है तो वो तो अजदे हैं। अगर वो हमें हकीकत नज़र आ जाए तो कौन अजदहे को लेकर जेब में डालेगा, कौन सांप को लेकर सीने से लगाएगा, कौन सांप को हाथ में उठाएगा? लेकिन हमें हकीकत नज़र नहीं आती, बज़ाहिर जो सूरत है वो नज़र आती है। तो हुज़ूर फरमाया करते थे कि अल्लाह हमें चीज़ों की हकीकत दिखा, असल में क्या है वो दिखा। सुफरमाया देखें, मैं अल्लाह करीम फरमाते हैं मैं कितने प्यार से अपनी मखलूक को, कितने इल्मी और कितने अकली अंदाज में, लॉजिकली
मिसालें दे के समझा रहा हूं। और इनको देखो, इनकी हैसियत देखो, इन्हें मैंने पेशाब के एक कतरे से पैदा किया है। इनकी हैसियत देखो, इनकी हस्ती देखो, और मैं जब चाहूं इनके एक दांत में दर्द छेड़ दूं तो ये सारी लगत इनकी तिलपट हो जाए। एक जरा सा सर में दर्द कर दूं तो सारा तबाह हो जाए। कुली तौर पर मेरे कब्जे कुदरत में है, सांस मेरी दीवी ताकत से ले रहे हैं, देख सुन मेरी दीवी ताकत से, खा मेरा रहे हैं, पी मेरा रहे हैं। और फिर मैं प्यार से इतनी मिसालें दे के समझा रहा हूं, हम यसदेफून ये मुंह फेर के चल देते हैं, ये तो कदामत पसंदी है, ये पुरानी बातें हैं, ये हमने बड़ी सुनी है जी, पहले भी लोग इस तरह की बातें करते रहे, कमाल है, हद हो गई। फरमा इन्हें एक बात कह दो, जाते जाते बात सुन के जाओ। फरमा दीजिए नारायतकुम नाताकुम अज़ाबुल्लाह बग़तन व जहरतन, ये बात याद रखो, अल्लाह करीम का अजाब अगर तुम्हें अचानक दबोच रहे, चलते चलते हार्ट फेलियर हो जाए, चलते चलते फालिज हो जाए, बैठे बैठे बेहोश हो जाओ, बैठे बैठे बीमारी पकड़ ले, बैठे बैठे तुम्हें कोई कैंसर हो जाए, बैठे बैठे तुम्हें कोई और मूजी मर्ज आ ले, बैठे बैठे जमीन फट जाए, गर्क हो जाओ, अचानक आसमान तुम पर गिर पड़े, या ओ जहरतन या बता कर अजाब आ जाए कि भाई जैसे कौमों पर आया कि तीन दिन बाद तुम तबाह हो जाओगे, परसों देखना तुम्हारा क्या अशर होता। तो अगर बता दे तो क्या कोई है तुम्हारे पास ऐसा जो उसको रोक लेगा, या अचानक आ जाए तो है कोई ऐसी हस्ती जो तुम्हें बचा सकेगा। लेकिन एक बात याद रखो, अजाब भी आया तो जो तबाह होंगे, हल योले को इल्लल कौमुल ज़ालिमून, वही होंगे जो अल्लाह के नाफरमान। कौमों की कौमें गर्क हो गईं, लेकिन जिन्होंने नूह अलैहिस्सलाम को माना वो तो कश्ती में सवार थे। आग बरसी कौमों पर, लेकिन जो ईमानदार थे अल्लाह ने उन्हें तो बचा लिया। जमीन में गर्क धंस गए शहरों के शहर, लेकिन जिनका मामला रब से दुरुस्त था अल्लाह ने उन्हें। जब अजाब आता है तो अजाब का शिकार सिर्फ बदकार होते हैं। यहां यह कहा जा सकता है कि नेक लोग भी बीमार होते हैं, नेक लोग भी मकरूज हो जाते हैं, नेक लोग भी बाज़ औक़ात कैद हो जाते हैं, नेक लोग भी बाज़ औक़ात कत्ल हो जाते हैं। तो याद रखें, बदकार और नेक की तकालीफ में बहुत फर्क है। बदकार पर जो तकलीफ आती है वो अज किस्म अकूबात होती है, बतौर सजा होती है। नेक लोग दो तरह के होते हैं, एक वो होते हैं जिनके मदारिज तो बहुत अच्छे होते हैं इंदल्ला, लेकिन उनका मुजाहिदा, उनकी इबादत कम होती हैं, तो वो तलाफी माफात होती है, जो कमी रह गई उसे पूरा करने के लिए उन पर कोई तकलीफ आ जाए। या फिर एक तकलीफ होती है जो तरक्की दर्जात के लिए होती है। बाज़ मनाजिल ऐसे हैं इंदल्ला कुर्ब के, बाज़ मनाजिल ऐसे हैं कि जिन तक पहुँचने के लिए उन तकलीफ़ों से गुजरना ज़रूरी है। जैसे मिसाल के तौर पर समझा जा सकता है कि शहीद होने के लिए गला कटवाना पड़ता है, सीना चिराना पड़ता है, शहीद होने के लिए कत्ल होना पड़ता है। शहादत एक मंजर ऐसी है कि उससे पहले कत्ल की तकलीफ से गुजरता है तो शहीद होता है, यानी उस मनसब के साथ कत्ल होने की तकलीफ उससे पहले है। कत्ल होता है अल्लाह की राह में तो शहीद होता है। इसी तरह बाज़ मनाज़िल क़ुर्ब ऐसे हैं कि उन तकलीफ़ों से, बीमारियों से, दुखों से, कैद से, सजाओं से गुजर कर उस मनसब पे वो बंदा फायज होता है। यानी नेक बंदे पे जो तकलीफ़ आती है वो या उसके आमाल की कमी को पूरा करती है या उसके दर्जात को बुलंद करती है। और इन दोनों में फ़र्क ये होता है कि नेक बंदे पे तकलीफ़ भी आए, उसे जेल जाना पड़े,
उसे कत्ल होना पड़े तो उसके दिल में खौफ नहीं होता, उसका दिल मुतमैन होता है, उसके दिल में दुख नहीं होता, रंज नहीं होता, शिकायत नहीं होती। काफर पे जो तकलीफ़ आती है अज़ किस्म अज़ाब होती है, अज़ाब जब आता है तो दिल को दुखी कर देता है। इतनी तकलीफ वजूद को नहीं होती जितनी दिल को होती है, दिलों तक पहुँच जाता है। सो फरमाया जब अजाब इलाही आता है तो उससे सिर्फ बदकार तबाह होते हैं, और अम्बिया अलैहिस्सलाम को मा नुरसिलुल मुरसलीन इल्ला मुबशिरीन व मुनज़िरीन। देखो नबी और रसूल जब तशरीफ लाता है तो फरमाया उसका एक काम है, और ये वो काम है जो सिवाय रसूलों और अम्बिया के दूसरा कर नहीं सकता। वो तुम्हारे किरदार में जो अच्छाइयाँ हैं या वो अच्छाइयाँ जिनसे तुम वाकिफ नहीं हो, जिन पर तामीर आखरत का मदार है, रज़ाए इलाही का मदार है, दायमी ज़िंदगी जिन पे डिपेंड करती है, वो अच्छाइयाँ तुम्हें मेरा नबी बताता है और उनके नेक अंजाम की बशारत भी देता है कि ईमान लाओगे, ये काम करोगे तो उसका तुम्हें ये इनाम मिलेगा। या फिर जो गलत काम लोग कर रहे होते हैं उनसे बर वक़्त मुत्तले फरमा देता है। यहाँ मुनज़रीन का मतलब भी डर ही लिख देते हैं हमारे उर्दू तर्जमा वाले, इंतज़ार जो नबी का होता है उसका माना सिर्फ डर नहीं, डर से उसका माना अदा नहीं होता। इंतज़ार ये होता है कि कोई बंदा एक चीज़ खाने लगा है, साथ कोई डॉक्टर या हकीम बैठा है, अब उस चीज़ को भी देखता है उस बंदे के चेहरे को, कहता है अगर ये चीज़ खाओगे तो तुम्हें कुलंज हो जाएगी, ये चीज़ खाओगे तो तुम्हारा दिल फेल हो जाएगा, ये चीज़ खाओगे तो बीमार हो जाओगे। तो डॉक्टर का तो मैं अंदाज़ा है, हकीम का तो अंदाज़ा, बंदा छोड़ देता है कि यार मैं नहीं खाता। वो कहते हैं भाई तुम्हें ये चीज़ें मना, ये नहीं खाओ, ये खाओगे तो मर जाओगे। सोच और फिक्र से लेकर किरदार तक नबी हर शय बता देता है कि ये सोचोगे ये करोगे तो तबाह हो जाओगे। इंतज़ार का मतलब है कि किसी ख़तरनाक काम के ख़तरनाक नतीजे का उसके सादर होने से पहले खबरदार कर देना, ये इंतज़ार होता है। मैं डराना नहीं होता, बात ये होती है कि जो गलत सोच गलत फिक्र या गलत काम हम करते हैं अल्लाह का रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने इल्मे नबुव्वत से हमें वक़्त से पहले बता देता है कि ये करोगे तो इसका नतीजा ये होगा, तबाह हो जाओगे। तो हमारे नबी का मनसब जलीला ये है कि वो बशारत दे या बुरे कामों के बुरे नताइज से बर वक्त मुत्तले कर दे, उसके बाद मामला तुम्हारे बाल तुम्हारी कोर्ट में है, मामला तुम्हारे हाथ में। जो ईमान ले आया नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात जिसने मान ली, ये ईमान क्या है? हम अपनी सादा सी जबान में अगर इसको बयान करना चाहे कि ईमान, इसकी बड़ी तशरीहात बड़ी इल्मी मुशगाफियाँ इस पर की गई हैं, उलमा ने बहुत इस पर लिखा है कि ईमान क्या है, लेकिन यार मज़ा नहीं आता, सादा सी बात हो जो दिल में उतर जाए। तो मैं ये समझता हूँ जो अल्लाह ने मुझे समझ दी है, मैं अल्लाह के करम से ये समझता हूँ कि ईमान नाम है उस एतबार का जो हमें मोहम्मद रसूल पर है। बात ख़त्म हो जाती है, जो आपने फरमाया वो हक है और जैसा आपने फरमाया ऐसा ही होगा, जितना ये एतबार हमारा है वो हमारा ईमान है। अल्लाह करीम ने उसकी कसवटी रख दी कि बंदा खुद देखे कि मेरा ईमान कितना मजबूत है। फरमाया फमन आमना व असलहा, जिसने एतबार किया मेरे रसूल पर यकीनन वो अपनी इसलाह करे, जिन चीज़ों ने जिसे हुज़ूर ने परहेज़ बताई उनसे परहेज़ करेगा, जिनको इस्तेमाल करने की इजाज़त दी उनको इस्तेमाल करेगा, जो तरीका कमाने का बताया उस तरीके से कमाएगा, जो तरीका खर्च का बताया उससे खर्च करेगा, कहीं गलती हो गई तो तौबा करेगा, माफ़ी चाहेगा, माजरत करेगा,
فرمایا الندم و توبہ, حضور کا ارشاد ہے وقما قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, توبہ کیا ہے؟ فرمایا کسی غلطی پر ندامت, نادم ہونا توبہ ہے, کہ میں پھر ایسا نہیں کروں گا, مجھ سے بڑی غلطی ہوگی. حضور فرماتے ہیں الندم و توبہ, یہ ندامت جو ہے یہ توبہ ہے. فرمایا فمن آمنا, جس نے اعتبار کیا میرے رسول پر, واسلخ, اعتبار سے مراد یہ کہ پھر وہ اس پر عمل کرے, اگر عمل نہیں کرتا تو پھر اس نے کیا مانا؟ حضور فرماتے ہیں دوسرے کا مال لینا منع ہے, وہ چھینتا ہے لوگوں سے, تو پھر اس نے مانا؟ سو فرمایا ایمان کیا معیار تمہارے اپنے پاس یہ ہے کہ تم اس پہ عمل کتنا کرتے ہو, اور جس نے عمل بھی سدھار لیا فلا خوف علیہم ولا هم یحزنون, انہوں نے نہ خوف ہوگا نہ حزن ہوگا. خوف ہوتا ہے اندیشہ یا آئندہ کہ کل کی مجھ پر یہ مصیبت نہ ٹوٹ پڑے, حزن ہوتا ہے دکھ جو میں کر چکا ہوں اس کا دکھ, اتنے پیسے میں نے ضائع کر دیے, اتنا وقت میں نے ضائع کر دیا, فلاں کے ساتھ دشمنی بنا لی. گزشتہ کا جو دکھ ہوتا ہے اسے حزن کہتے ہیں, آئندہ کا جو خطرہ ہوتا ہے اسے خوف کہتے ہیں. فرمایا جس نے میرے نبی کا دامن تھاما اور آپ کی غلامی میں آ گیا, اسے نہ گزشتہ کا خوف ہوگا نہ آئندہ کا ڈر ہوگا, ہر طرح سے محفوظ و مامون ہو گیا. والذین کذبوا بآیاتنا, جنہوں نے میری بات ماننے سے انکار کر دیا. دیکھو یہاں نسبت ایمان اور انکار سے کی ہے. ایمان کیا ہے؟ اگر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات والا صفات کو ایک طرف کر دیں تو ہم تو نہیں جانتے اللہ کون ہے کیسا ہے, کوئی بھی نہیں جانتا. ساری معرفت باری کا ذریعہ ساری مخلوق کے پاس ایک ہے, اور وہ ہے محمد الرسول. اور جب انکار کرتے ہیں تو احکام الہی بھی تو حضور نے پہنچایا ہمیں, لیکن اللہ فرماتے ہیں نہیں, تم میرے نبی کا انکار نہیں کر رہے, تم میرا انکار کر رہے ہو. نبی نے کوئی اپنی طرف سے بات پہنچائی ہے کہ میں کہوں تم نے نبی کی بات نہیں مانی؟ انکار اطاعت پیغمبر کو اللہ فرما رہا ہے کذبوا بآیاتنا, میرے احکام کا انکار کر رہے ہیں یہ. یمسہم العذاب بما کانوا یفسقون, یہ برائی کر رہے ہیں اور برائی کا حتمی نتیجہ یہ ہے کہ انہیں عذاب پکڑ لے گا, انہیں عذاب بھگتنا پڑے گا. سادہ سی بات ہے, کسی کا نام نہیں لیا, کسی کے خاندان کا نام نہیں ہے, کسی کی ذات نہیں ہے, کوئی فرد نہیں. یہ تو ایمان یعنی سوچ و فکر اور عمل کی بات ہے. کتنا کوئی اعتبار کرتا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر, اتنا مقرب بارگاہ ہے, اور کتنا انکار کرتا ہے حضور کے ارشادات عالی سے. آج ایک تیسری قسم بہت ہو گئی ہے. دو قسمیں تھیں, ایک ماننے والے اور ایک انکار کرنے, ماننے والے مومن, انکار کرنے والے کافر. ایک تیسری قسم قلیل ہوتی تھی, اسے منافق کہتے تھے. وہ کہتے تھے ہم مانتے ہیں, عمل نہیں کرتے تھے. منافق زبانی اقرار کرتے تھے, دل نہیں مانتا تھا ان کا, عمل نہیں کرتے تھے. آج اللہ ہمیں پناہ دے, ہم نے وہ تیسری قسم بہت ہو گئی ہے, جو زبانی کہتے ہیں مانتے ہیں, عملاً نہیں مانتے, اور یہ بہت مصیبت ہے. اور یہ تیسری قسم جو ہے اللہ کریم فرماتے ہیں یہ کافروں سے بھی نچلے درجے میں جہنم میں. ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار, جہنم کے کافروں سے بھی نچلے درجے میں ہوگی, اور کافروں کے وجود جلیں گے, ان کے جسموں میں جو پیپ پڑے گی, جو خون نکلے گا, وہ ان منافقین کی غذا ہوگی. تو میرے بھائی, اللہ سے عافیت مانگو, اپنے اللہ سے محبت کرو, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت طلب کرو. اللہ کریم ہمیں یہ خطائیں معاف فرمائے, اور ہمیں اپنی اور اپنے حبیب کی اطاعت کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. اللہ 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 اللہ
हजरत अमीर मोहम्मद अकरम आवान मद्य जिल्लहुल आली दारुल इरफान मिनारा जिला चकवाल में सालहा साल से कुरान और हदीस के ऊपर खिताबात कर रहे हैं और सिलसिला नक्शबंदिया उवैसिया के मुताबिक लोगों को जिक्र इलाही की तरबियत दे रहे हैं। वो कुरान पाक की तफसीर तरतीब वार बयान कर रहे हैं। तफसीर कुरान को वो मौजूदा मुल्की और बैनल अक्वामी हालात के मुताबिक बयान करते हैं। मोटरवे से कलर कहार के इंटरचेंज से निकलते हुए कलर कहार की झील से होते हुए मियानी बोछाल और नूरपुर से गुजरते हुए दारुल इरफान मिनारा पहुंच सकते हैं। हजरत अमीर मोहम्मद अकरम आवान ने बच्चियों और बच्चों की दीनी और दुनियावी तालीम के लिए सिकारा एकेडमी के नाम से एक दरसगाह भी कायम की है, जिसका इफ्तिताह मुल्क पाकिस्तान के सदर जनरल मोहम्मद जियाउल हक ने अपने दस्ते मुबारक से किया था। वो तमाम अहबाब जो इस्लाम की तलब रखते हैं उनसे गुजारिश है कि दारुल इरफान मिनारा जिला चकवाल में अमीर मोहम्मद अकरम आवान साहब के खिताबात से मुस्तफीद हों। वो हर जुमे को नमाज से पहले बयान फरमाते हैं। हर माह की पहली इतवार को माहाना इज्तिमा होता है जिसमें आप खुसूसी खिताब फरमाते हैं और पाकिस्तान के चारों सूबों से अहबाब इस इज्तिमा में शिरकत करते हैं। इसके अलावा यहाँ साल में दो मरकजी इज्तिमात भी होते हैं, एक रमज़ानुल मुबारक में एतिकाफ का इज्तिमा और दूसरा जुलाई और अगस्त में 40 दिन का इज्तिमा होता है जिसमें रूहानी तरबियत की जाती है। अपना खून सीमाब देकर इतना हम कर जाएंगे, नाम आका का चमन में फिर रकम कर जाएंगे।